Hi guys, कैसे हो? Hope you are all well. Well, like before, I have come again in your service with some words. As you can see here on register, one words denoting sound. यानी हम शब्द पढ़ेंगे, एनिमल्स के वर्ड्स पढ़ेंगे और उसके साउंड्स क्या आते हैं, वे कैसे आवाज़ निकालते हैं, क्या बोलते हैं वो, उनके साउंड्स हम पढ़ेंगे. ठीक है, तो यू कैन सी हियर. So let us begin, and before we begin, let us remember the Almighty, okay, the most benevolent and merciful. तो यहाँ पे एनिमल दिए हैं, जितने भी जानवर है इस साइड में, ओके, राइट लेफ्ट साइड में, और राइट साइड में क्या दिया गया है, उनकी साउंड्स, उनकी आवाज़ें, जो फंड्स हैं उनके हैं, उसको दिया गया है. जो तो वेरी फर्स्ट वर्ड इज़ हेयर एप्स. एप्स से क्या होता है, लंगूर, जो बंदर होते हैं उनको, बड़े नस्ल के या फिर बड़े बड़े जो होते हैं, लंबी पूँछ वाले, लॉन्ग टेल हैविंग, इज़ नोन एज एप्स. उनकी साउंड जो होती है वो कैसे, गिब्बर गिब्बर, दे ग्राउल लाइक दिस, वो बहुत ही गुर्राते हैं, तो साउंड कुछ इस तरीके से क्रिएट होता है, गिब्बर. ओके. एसिस. एसिस माने क्या होते हैं, गधे होते हैं, या गधी जो होती है वो क्या, ब्रे ब्रे. तो इस तरीके से ये साउंड क्रिएट करती हैं, ऐसे चिल्लाती हैं. ओके. बेबीज़, बच्चे जो होते हैं, इंसान के बच्चे यहाँ पे बात हो रही है, ह्यूमन बेबीज़, वो लिस्प करते हैं. लिस्प माने तुतलाना होता है. ओके, यानी टू स्पीक विद पॉज, स्टैमरिंग. You know that when we were babies, okay, so we were unable to speak properly. Why? Because we were learning that time. When we have learned, we have started speaking like other human beings. तो जब हम छोटे होते हैं तो तुतलाते हैं, तो उस तरीके से हमारा साउंड्स होता है. तो बच्चों की आवाज़ क्या होगा, लिस्प. तो लिस्प माने यहाँ स्टैमर करना, यानी रुक रुक के तुतला के बोलना, जिसको हम कहते हैं. अब आगे देखिए बर्ड्स. बर्ड्स जो चिड़िया होती हैं वो कैसे आवाज़ निकालती है, वार्बल, चिप, ट्विटर. ट्विटर अकाउंट भी बना है, तो आप देखिएगा ट्विटर अकाउंट पे, इफ़ यू हैव नोटिस्ड द सिंबल is of bird. Okay, so tweet like this we have often heard the birds speaking early in the morning, if you notice. Okay, so you can hear the sound like this. So this is how the Twitter has been formed, and that's why you see the logo of it is just like a sparrow bird. तो बर्ड्स माने उसकी जो साउंड्स होगी वो वार्बल, चिप, ट्वीट. ओके. कैटल. कैटल में जो, कैटल मीन्स क्वाड्रप्ड एनिमल्स, यानी चरवाहे, या फिर कहते हैं चौपाए. तो उसमें गाय भी आ जाएगी और जितने भी हैं. तो लो लो मतलब इस तरीके, लो, इस तरीके से वो बोलते हैं या साउंड्स निकालते हैं. कैट्स को तो पता है, म्याओ लाइक दिस द साउंड्स. ओके, बिकॉज द साउंड्स ऑफ द कैट इज़ वेरी कॉमन, यू कैन हियर एट होम. Especially they often hear enter in the kitchen for the milk to drink. So cats की sound meow. Okay. Coins. If you have put coins in your pocket, all of a sudden it has fallen from your pocket on the ground, then it sounds like jingle tingle. यानी जब सिक्का होता है तो जब गिर जाता है पॉकेट से, या फिर आप ऐसे छोड़ो, ड्रॉप करो, इफ़ यू ड्रॉप द coins of your hand and it falls on the ground, it creates a sound like jingle tingle. तो जब कॉइन्स गिरता है तो जिंगल टिंगल इस तरीके साउंड क्रिएट करता है. ओके. कॉक्स. कॉक्स क्या बोलते हैं, कॉक्स मतलब यहाँ मुर्गा हो गया, या क्रो. क्रो इस तरीके से कौवा वगैरह साउंड निकालते हैं, या फिर इस तरीके से क्रो क्रो. डक, क्वैक क्वैक लाइक दिस द साउंड. ओके. गोट्स कैसे साउंड निकालते हैं, ब्लीट ब्लीट. लायंस तो आप जानते हैं, रोर, दहाड़ना, रोरिंग लायन, है ना. मंकी का भी गिब्बर होता है. ओके, गिब्बर माने भी वही गुर्राना, उस तरीके साउंड निकालते हैं. आउल. आउल हुट. हुट आउल कैसे कहते हैं, हुट हुट. हुटिंग वर्ड जो आपने सुना है, वी ऑफन हियर द वर्ड हुटिंग. तो हुटिंग वर्ड हैज़ बीन ड्राइव फ्रॉम द साउंड ऑफ द आउल. तो आपको याद होगा, कहते हैं अक्सर हम लोग सुना करते थे, या फिर टीचर हमको कहते थे कौन हुटिंग कर रहा है. तो हुटिंग का मतलब यही था कि जो बैक बेंचर्स जो होते थे वो हुटिंग करते थे टीचरों के ऊपर. मीन्स दे वर क्रिएटिंग साउंड्स लाइक आउल टू मॉक द टीचर्स, टू मेक फन ऑफ द टीचर एंड टू क्रिटिसाइज द टीचर. ओके, तो इसी को हम कहते थे हुटिंग. कहते थे ना, हुटिंग मत करो, यानी डू नॉट मेक द साउंड्स लाइक आउल डज. तो आउल के साउंड्स को हम क्या कहेंगे, हुट कहेंगे. पेपर. आप पेपर, कोई कागज़ हो, कोई पेपर हो, कोई कागज़ का टुकड़ा हो, कोई किताब, अब जब आप खोलो तो उसके जो पेजेस हैं वो आपस में क्या करते हैं, वो जो व्हेन दे टैकल, व्हेन दे कोलाइड अगेंस्ट ईच अदर, जब एक दूसरे टकराते हैं तो क्या साउंड निकलता है,
क्रिंकल क्रिंकल, इस तरीके से पन्ने जो है बोलते हैं, पन्ना या पेजेस जो है या पेपर्स बोलते हैं कि इसके साउंड्स ऐसे निकलते हैं। पिजन क्या हो गया, कू, यानी कुकू, पिजन कबूतर के साउंड हो गया। रिवर्स क्या है, इफ़ यू गो बाय द साइड ऑफ द रिवर एंड यू लिसन टू द साउंड ऑफ द वाटर देन इट इज़ मरमरिंग, चर चर, या फिर इस तरीके से आवाज़, मरमर की आवाज़ करता है। व्हेन द वाटर ऑफ द सी टचेज द स्टोन्स ओवर देयर देन इट साउंड समथिंग लाइक मरमर मरमर के, इस तरीके से नदियाँ जो है आवाज़ क्रिएट करती हैं। बहुत सी पंक्तियाँ, बहुत सी जो है पोएम वगैरह, नज़्म वगैरह लिखी गई हैं इस नदी के पानी पे, आपने सुना भी होगा गाने वगैरह में, सॉन्ग्स में। तो रिवर्स ऐसे ही साउंड क्रिएट करते हैं, मरमर होके। वाटर, पानी का जो साउंड है रिपल, रिपल माने होता है, आपने देखा होगा कि जब आप पानी पे कोई चीज़, पानी में कोई चीज़ फेंकते हो, व्हेन यू थ्रो एनीथिंग, लेट्स से एनी स्टोन्स, लेट्स से एनी पीस ऑफ स्टोन और एनी पेबल्स, तो यू सी दैट देयर इज़ अ रिपलिंग ऑन द सरफेस ऑफ द वाटर। पानी की सतह पे जो है ऐसे ऐसे रिपल्स बन जाते हैं, इसको लहर कहते हैं ना। इस तरीके से जब पानी में कोई चीज़ जाता है रिपल्स होती, तो उस तरीके का साउंड भी होता है रिपल, रिपल ओके, रिपल। विंड क्या होता है, विजल, विजल, विजल है ना, विजल से ही बना सीटी बजाना, विजलर होता है ना, यू हैव सीन विजलर्स, वन हु विजल्स स्पेशली इन so many matches like football, there is referee who whistles if you are not playing properly, then you are shown the red card, the yellow card, whatever, by the whistle master okay। तो वो विजल कैसे साउंड्स होता है, जो आवाज़ हमारी वहाँ से क्रॉस होती है तो वो टकराती है तो साउंड्स क्रिएट होता है, तो इसे कहते हैं विंड। तो विंड का साउंड क्या है, विजल है। इसलिए ब्लो हॉर्न रहता है, ब्लो हॉर्न, तो ब्लो माने बहना होता है, ठीक, पानी का नहीं बहना, हवा का बहना, और पानी के बहने को या बहाव को हम फ्लो कहते हैं, ठीक है। तो हवा में बहती है, जब साउंड्स निकालते हैं किसी माइक वगैरह में, तो हवा क्या करती है, वो आपस में दोनों वाल्स पे टकराती है, फिर दिस हाउ द साउंड इज़ क्रिएटेड। तो विंड के लिए हम विजल्स यूज़ करते हैं, विजल माने जानते हो सीटी मारना वगैरह। तो ये थे साउंड्स ओके, होप यू हैव enjoyed all these words and their sounds. So guys, these are very competitive, these are the part of the competitive exam, so do not take them lightly, note them somewhere if you have notes. So guys, thank you for your giving your quality of time, so please give your feedback, comment, subscribe, and keep loving literature and words. Bye bye, take care.